अभी मैं ऑफिस से निकला हूँ, बस थोड़ी देर हुई है और रास्ते में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। अभी मैंने शीशा खोला हुआ है तो नॉइज़ आपको आ रही होगी, मैं शीशा बंद करता हूँ। अभी में जो आवाज़ हो रही है बैकग्राउंड में वो आ रही है कि नहीं आ रही है, आई डोंट नो। तो आप बताओ कि ये प्रॉपर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। लेट्स गो बड़ी। उड़ता हुआ पंछी कितना सुंदर लग रहा है। अरे भैया डर लग रहा है तेरे से मुझे। या भाई तुझे बड़ी जल्दी है। दिल्ली है 16 किलोमीटर। यहाँ पे मिलती है पापड़ी, और पापड़ी के जो क्वालिटी है एकदम बेकार। तो छोड़िए, एक दिन मैंने खा ली भाई, मेरे पेट में ही दर्द हो गया। बहन चोद क्या बना के खिला दिया इसने। जो भी है कहाँ मर भी जा रे। कोई बोर्ड लगाओ तो पता भी लगे। हाँ ये देखा यार, सीधे सीधे चले जा रहे हैं। सामने फ्लाईओवर नहीं भाई, ये नहीं है वो फ्लाईओवर। तो ये एम्स के लिए जा रहा है रास्ता, समझे। पहले ही कट लेना था, मैं बोला था। बसड़ है यार नई नई दिल्ली में।